नमस्ते दोस्तों, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन जितेंद्र शर्मा में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में जो मैं बताने जा रहा हूँ, ये घर का बाहर का एलिवेशन, अंदर पूरा अंदर से कैसे लग रहा है, क्या मार्बल लग रहा है, क्या फिटिंग हुई है, क्या इंटीरियर डिजाइन हुई है, कर रखा है। और ये एलिवेशन आप देख सकते हैं। प्लॉट की जो साइज है 65 फीट फ्रंट है और 35 फीट ये चौड़ा है। 65 फीट लंबा, 35 फीट चौड़ा ये प्लॉट है। इसमें डबल स्टोरी डुप्लेक्स हाउस है और अंदर क्या क्या फिनिशिंग कर रखी है वो सभी इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं। जैसे ही हम घर में इंटर होते हैं और हमारे मित्र हैं मगन लाल जी, उनसे भी मैं आपको मिलाता हूं। ये है मगन लाल जी। नमस्ते सर। नमस्ते सर, अपना परिचय देंगे? हाँ, मैं मगन शर्मा, उदयपुर राजस्थान। ये सर जो घर बनाया आपने, इसकी प्लॉट की साइज़ क्या है? ये सर 35-65 का है। 35, 65, ठीक है सर। तो थोड़ा अंदर से बता देंगे हमको। हाँ चलिए। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, बाहर पैसेज में ग्रेनाइट की फ्लोरिंग है और टॉप पे ये ग्रेनाइट डबल थिकनेस में लगाया हुआ है 40 mm। ये टेक्सचर है। ये टेक्सचर, चलिए अंदर से दिखाता हूँ मैं आपको। पहले पार्किंग बदलता हूँ। ये विंडो है। ये पार्किंग साइड रहेगा इधर, ये पूरा पार्किंग। एंट्रेंस में विनियर। ये एंट्रेंस में वीनियर लगाया हुआ है। बाकी ये ऐसा रहेगा फ्रंट। और फ्लोरिंग में इटालियन मार्बल यूज़ किया हुआ है। तो मगन जी, ये फ्लोरिंग में कौन सा मटेरियल यूज़ कर रखा है? ये क्लासिक इटालियन लगा है। क्लासिक बेस। चेरी रेड में ये चेरी रेड के स्टेयरकेस में राइजर और इसका ट्रेड जो बना है वो क्लासिक बेच में ही बनाया हुआ है। अब नीचे कितने रूम दिए आपने? ये नीचे तो दो तो रूम है, किचन है और ड्राइंग रूम। 2 रूम है। ये लिविंग हो गया पूरा। ये लिविंग है। यहाँ पे एक बेडरूम है। ये चिल्ड्रन बेडरूम है बच्चों की। चिल्ड्रन बेडरूम है बच्चों का। और ये जनरल पाउडर टॉयलेट है। कॉमन टॉयलेट। वॉश बेसिन। ये पूरा टॉयलेट दे रखा है इन्होंने। और ये चिल्ड्रन का हो गया। और एक बेड रूम यहाँ पे है, ड्राइंग रूम। एक बेडरूम ये है। ये मास्टर बेडरूम। ये मास्टर बेडरूम में सीलिंग और टाइल लगाई हुई ये अंदर टाइल है। लिविंग में, सीढ़ी में और ये ड्राइंग रूम में इटालियन दे रखा है। है। ये इटालियन पैटर्न में टाइल्स लगाई हुई है। 800 बाई 800। 800 mm बाई 800 की। ये बाथरूम। ये इसका अटैचमेंट। ये बाथरूम। सीलिंग मेटल वाली लगा रखी है इसमें। आप ये सीलिंग भी देख सकते हो। सीलिंग लगी हुई है, मेटल से। मेटल सीलिंग है। किचन पार्ट है। किचन पार्ट। ये किचन स्टोर में यूज हो रहा है या वायर? ये जो वॉल में क्या यूज़ कर रखा है? ये टाइल्स है। टाइल्स है वॉल में। ये टाइल्स है और ये जो है वो आर्टिफिशियल मार्बल है। आर्टिफिशियल जो ग्रेनाइट्स जो है ना, क्वार्ट्ज ऑस्ट्रेलियन ग्रेनाइट्स। वाइट मार्बल है। मॉड्यूलर किचन है पूरा। ये सारी सागवान में, सीढ़ी सागवान बनी हुई है। सागवान का लकड़ी है पूरी। इसके अंदर बीच में ये ग्लास लगेंगे। ग्लास लगी है। चलिए, फ्लोरिंग में ये इटालियन में है। क्लासिक बेच इटालियन फ्लोरिंग में यूज़ कर रखा है। ये भी पूरा क्लासिक बेच ही है। क्लासिक बेच ही है और ये इटालियन है। ये इटालियन। इसमें कितने रूम दे रखे हैं मगन जी? इसके अंदर 5 रूम है। 5 रूम है टोटल। ऊपर कितने ये?
ऊपर 3 है, नीचे 2 है। एक रूम तो ये रहा, इसमें भी टाइल्स लगाई हुई है। रूम से अंदर टाइल्स है, अदरवाइज दूसरे रूम बाहर की तरफ टाइल लगा है। ये डबल रूम ऐसा क्यों? ये चिल्ड्रन स्टडी रूम का रखा है। अच्छा, चिल्ड्रन के स्टडी का रूम है। और ये ड्रेसिंग और वार्डरोब्स, ड्रेसिंग बाथरूम्स। बाथरूम में पूरे में टाइल यूज कर रखी है। और ये वार्डरोब्स रहेंगे। और रूम, ये रूम्स है। एक रूम इधर है। एक रूम ये वाला, एक रूम ये, और इसकी एक बालकनी है। हाँ ये वाला है। ये बालकनी इसकी, ये मेन रोड यही है। और ये इसका बाथरूम, सीलिंग भी इसमें, सीलिंग है इसमें। ये सीलिंग, ये भी रूम से अंदर सीलिंग पॉसिबल है। ये विनियर के साथ है। विनियर के साथ में। अब इसकी बालकनी के बाद में आपको मैं डिटेल दे देता हूँ। वॉश एरिया है बाहर का। ये बालकनी, ये बालकनी में वुड पैटर्न की टाइल्स लगाई हुई है, देख लीजिए। और ये वॉश एरिया, ये वॉश एरिया, पूरा वॉश एरिया है। ये जाली कौन सी यूज़ करके? सीमेंट की? ये मेटल, मेटल में, मेटल में यूज़ कर रखी है। केमिकल से बनती है। केमिकल से नहीं। ये सी बालकनी रहेगी। और पूछते हैं सर, इस घर को बनाने के लिए कितना खर्चा आएगा लगभग? आपने बनाया है तो आपको क्या कॉस्ट आई इसकी? कॉस्टिंग में सर 2000 रुपये तक की तो मेन कॉस्ट आएगी। 2000 रुपये तक मेन कॉस्ट आएगी और सर। अपने जो कमिटमेंट कर रखा है वो 2211 रुपये में कर रखा है। 2211 रुपये में। फर्नीचर इसमें कोई कस्टमर का नहीं है? कुछ भी कस्टमर का इसमें, ग्लास, सीलिंग, मार्बल, कुछ मेरा ही रहेगा, इटालियन मार्बल, सारा मेरा ही है। सर आपके ये 2211 रुपये में। 2211। तो दोस्तों, ये जो भी आपके कंपनी का नाम बता दीजिए। चेस्टा कंस्ट्रक्शन कंपनी, चेस्टा कंस्ट्रक्शन कंपनी का कॉन्टेक्ट करें तो आपका नंबर भी बता दीजिए। 9460 324 880। तो आप कहाँ कहाँ काम करेंगे? राजस्थान में करेंगे या उदयपुर में करेंगे या? ज़्यादा तो मेरा उदयपुर में ही चलता है, हम्म, और राजस्थान में अगर कोई बड़ा प्रोजेक्ट है तो राजस्थान में करते हैं, वरना अदरवाइज उदयपुर में करते हैं। उदयपुर में। तो देख लिया आपने सबने, जो मैंने घर बताया था उसकी कॉस्टिंग यहाँ पे क्या रेट लगाई? 2211 रुपये 2211 पर स्क्वायर फीट छतना। छत नाप। अगर जो दो, कारपेट एरिया जो आ रहा है, हाँ, वो जैसे ये 2 फ्लोर का है, 2 फ्लोर है। दो छत, एक नहीं है, 2.5 फ्लोर है। 2.5 फ्लोर है, तो 4500 स्क्वायर फीट है। 4500 फीट है। तो एक फ्लोर आपका 2000 हुआ। 1925 स्क्वायर फीट का लगभग एक हो रहा है। 1925 फीट का एक हुआ। उसके बाद में दूसरा और फिर आधा। तो टोटल जो आपने कोड किया है प्राइस, वो 2211 रुपये किया है। 2211। तो ये देख लीजिए, 2211 रुपये में इस तरह का ये काम होता है। इसमें सब कुछ आ गया। विनियर इसमें के गेट लगते हैं इसमें। ये सब विनियर विनियर के गेट हैं, और ये सीलिंग वीलिंग सब इंक्लूड विथ मटेरियल। ये प्राइस में बता रहा हूँ। छत के अंदर ऊपर चाइना मस्जिद भी है, और कुछ में टाइल्स लगा रखी है। कुछ में टाइल्स। अच्छा। अगर कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये हमारे फ्रेंड है, इनसे आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।